हेलो मिस्टर अर्जुन, हाउ आर राइट, यू? आई एम फाइन, हाउ डू डू? आई एम फाइन, हाउ डू डू? या आई एम ग्रेट। ग्रेट। सो लेट मी इंट्रोड्यूस मिस्टर अर्जुन, एंड ही इज द सीईओ एट नालंदा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड फाउंडेशन। सो वी विल बी स्टार्टिंग योर आवर कन्वर्सेशन विद योर जर्नी। लाइक कैन यू टेल अस लाइक वेयर आर यू फ्रॉम एंड लिटिल बिट अबाउट द क्वालिफिकेशन। राइट, first of all, I am CEO of Atal Incubation Center, Nalanda, not Nalanda. Atal Incubation Center is the, it is supported by Atal Innovation Mission, Niti Aayog. So, it is a grant from the government of India to support entrepreneurship and innovation. So, I am a CEO over there. And before I start my journey, I'd like to share that today was an eventful day for us. We started a new initiative, very unique of it. We started a launching, it was the launching day of the Startup Connect to spread awareness of entrepreneurship. And in this mission, we are supported by Startup Odisha, nodal agency of Odisha government. And we are supported by two companies. One is Tax to Win, India's best e-filing, income tax e-filing website, and AG Pen Agro, which is a West Bengal-based food tech company, which is engaged in the artificial insemination goats, impacting around 3 lakh farmers. So, starting from my journey, flashback, my stint with entrepreneurship began in 2013 when I took charge of TAI Kolkata as associate director. In my career, I had worked mostly in industry associations. I worked in Federation of Indian Chambers. I also worked in CII, Confederation of Indian Chambers. But I never worked in entrepreneurial association before, because entrepreneurship is a new term and entrepreneurship has recently gained currency. We see a lot of youngsters coming out of colleges taking up entrepreneurship as their career options. Now, when I joined TAI, I came across around 90 entrepreneurs in the system. And there I became familiar with the word startup. So they are basically youngsters trying to develop some technology. In common parlance, it is almost similar to business. But there is a fine line of difference between business and entrepreneurship, which I discovered as I went forward. I never read it in a book, but as per my it's a self-coined definition, you know, business is an activity and entrepreneurship is an attitude. Like, suppose somebody is doing business, his objective is to generate revenue over cost and generate profit. And entrepreneurship, on the other hand, he identifies a pain point in the society, tries to address them, transforms them into entrepreneurial venture. And give some, provide some benefit to the society. Like Karo Startup is an entrepreneur. Right. So, right. You try to develop an entrepreneurial mindset. You can see very amazing fact. People being in job or being self-employed can be entrepreneurs. Because they have an entrepreneurial mindset to solve things, resolve issues, challenges. Right. And I will tell you a very interesting case. When I was sitting in my chamber in TAI, a man in his 40s knocked at my door. I just allowed him to let in. He's an ex-West Bengal civil service officer in the IT department. Okay. He took leave from his job and started his own IT business. So, वो मेरे पास आए, मुझे पूरा स्टोरी सुना है उसके. हर एंटरप्रेन्योर का एक सपना होता है, वो सपने को पहचानना बहुत जरूरी है. तो ये ही रिवील्ड हिज ड्रीम, शेयर्ड हिज ड्रीम विद मी. एंड मेरे रूम से जब वो निकला, चेंबर से जब वो निकला, तो चेक साइन करके निकला. दैट इज अ चेक ऑफ 5371 2000 फॉर उस वक्त टाई कोलकाता का वही मेंबरशिप फी था, 2000 फॉर ज्वाइनिंग फी एज ज्वाइनिंग फी, एंड 3371 एज membership fee for the year. So, इसी तरह I did Tycon. Tycon means that was a flagship event of TAI. And after Tycon in January 31st,
we got around 180 entrepreneurs from 90 to 180. We are almost nearing 200. So my life is a little tumultuous. After that, I joined a business school as a CSR manager. And again, I came back to the entrepreneurial world when I joined a private accelerator called Neoli. It was started by three founders. I was also offered an ESOP, but Destiny had something else in store for me. So ye private accelerator shuru kiya tha. उनमें एक फाउंडर था, कैलकटा एंजल्स के एक सदस्य थे, एक रियल एस्टेट टाइकून थे, अनदर वाज अ प्रोफेसर फ्रॉम आईएम कैलकटा. तो तीनों लोग शुरू किए थे इसको. एंड देयर आई केम अक्रॉस अ नंबर ऑफ एंटरप्रेन्योर्स एंड देयर समथिंग कॉल्ड स्टार्टअप संडे. आई केम टू नो कि स्टार्टअप संडे बोल के हर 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 हफ्ते सैटरडे को स्टार्टअप सैटरडे हर हफ्ते सैटरडे को कहीं ना कहीं स्टार्टअप लोग मिलते हैं. दे डिस्कस फ्यू टॉपिक्स. मे बी किसी स्टार्टअप को एक स्टार्टअप को फोकस पॉइंट बनाया जाता है उसको. मैंने ही द स्टार एंटरप्रेन्योर फॉर द डे. उसके बाद लोग सुनते हैं, उससे कुछ पूछते हैं, कुछ सीखते हैं. सो इट वॉज अ वेरी वाइब्रेंट स्टार्टअप इकोसिस्टम विच आई फाउंड. नहीं, आई एम फ्रॉम कोलकाता बेसिकली. Then, after say around 2 years, I got an opportunity to work in IIM Calcutta, Indian Institute of Management Calcutta, then Innovation Park. So IIM Calcutta ke scenario was different. I didn't have to hunt for startups, but startups need to hunt for us. So roz subah main 10 baje laptop khulta tha, to mere paas 5-6 application to hote hi the. Every day we used to receive 5-6 applications from all over India, not from Kolkata. You know, and वहां से कोलकाता में कम, ईस्टर्न रीजन से कम, और बैंगलोर, मुंबई, दिल्ली से ज्यादा. इन्यूमरेबल ऑफ देम, मेनी ऑफ देम टेक्नोलॉजी. और वहां मैंने और एक टर्म सुना कि देर इज समथिंग कॉल्ड अ सोशल स्टार्टअप, सोशल इम्पैक्ट स्टार्टअप. सोशल इम्पैक्ट स्टार्टअप्स आर दो स्टार्टअप्स हुज एंटरप्रेन्योरियल वेंचर हैव द बॉटम ऑफ द पिरामिड इम्पैक्ट. समाज के सबसे जो नीचे लोअर कैटेगरी का पॉपुलेशन होता है उसको वो लोग इंपैक्ट करते हैं. इन्यूमरेबल ऑफ देम, देयर फ्रॉम एग्री टेक, देयर हेल्थ टेक. सो हम लोग एक टारगेट थी कि हम लोग 44 सोशल एंटरप्राइजेस को लाए एक डेढ़ साल के अंदर. एंड वी फुलफिल द टारगेट. एंड देयर आई वाज फर्स्ट द इंक्यूबेशन मैनेजर. देन मुझे इवेंट हेड करने के लिए बोला गया. आई वाज हेड इवेंट्स. ऑन इवेंट्स इज अ मामूली इवेंट नहीं. Event that was a flagship event of IIM Calcutta, which started in 2012, even before formation of IIM Calcutta Innovation Park. So IIM Calcutta Innovation Park is a technology business incubator within IIM Calcutta. But वो 2015 में form हुआ था. 2012 से IIM Calcutta के साथ ही वो Tata के साथ और IIM Calcutta मिलके ये program करते थे. That was an innovation challenge. आमतौर से देखा जाए business plan competition, but it's more than a business plan competition. उसका 3-4 महीने से कैंपेन होता था एंड लॉट ऑफ एप्लीकेशंस वर पोर्ड इन. उसमें से हम लोग पहले टॉप 60 सिलेक्ट करते थे. एंड टॉप 60 सिलेक्ट करने के बाद फ्रॉम अक्रॉस इंडिया, तो टॉप 60 सिलेक्ट करने के बाद वी यूज टू कीप द पिचिंग सेशंस इन डिफरेंट सिटीज. लाइक जो साउथ के स्टार्टअप है हम बेंगलोर चले जाते थे, नॉर्थ के स्टार्टअप हम दिल्ली चले जाते थे. मोस्टली इलेक्ट्रोप्रेन्योर पार्क में, इलेक्ट्रोप्रेन्योर पार्क के साथ हम लोग की पार्टनरशिप थी. और बेंगलुरु में एक कंपनी था, सोशल सोशल मीडिया बोल के कंपनी था, तो इसके सोशल अल्फा बोल के कंपनी था, उसके साथ हम लोग पार्टनरशिप कर लिए थे. मुंबई में हम आईवी कैप वेंचर्स में चले जाते थे एंड 15-15 करके एवरेज. और कोलकाता में तो आईएम कैलकटा थे ही, 15 में एवरेज हम लोग पिचिंग सेशन करवाते थे. इसमें दो जूरी को ले जाते थे और वहां से भी एक जूरी को शामिल कर, 3 जूरी कोरम हो गया. उसमें से हम लोग टॉप 20 निकाल लेते थे. ठीक है, अभी इसके अलावा जो हम लोग करते थे, आई यूज्ड टू डू इट कि मैं डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स में जाता था, जैसे कि बेंगलोर में डर्बी फाउंडेशन हो गया, दयानंद सागर इंस्टीट्यूट, आपका एसपी पुणे यूनिवर्सिटी, उसके बाद मुंबई में भी पुणे में भी अपना था, उसके बाद पटना में एनआईटी पटना,
उसके बाद भोपाल में गए थे, भोपाल में भी एक इंक्यूबेटर में गए थे. तो विद डिफरेंट एंटरप्रेन्योरल एसोसिएशंस एंड इंक्यूबेटर्स वी हैड डन सोशल एंटरप्रेन्योरशिप सेमिनार्स. इसलिए एक सोशल एंटरप्रेन्योरशिप स्पीकर हम लोग लेके जाते थे. ही यूज्ड टू टॉक अबाउट हिज जर्नी, आई यूज्ड टू गिव अ प्रेजेंटेशन ऑन सोशल एंटरप्रेन्योरशिप, टॉक अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप. एंड दिस वॉज इंटरेक्टिव सेशन, वेरी ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन. वी यूज्ड टू गेट आइडियाज फ्रॉम द एंटरप्रेन्योर्स देयर, द एस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर्स फ्रॉम द स्टूडेंट्स देयर, कि आप लोग एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में क्या सोचते हो, आप लोग एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हो कि नहीं. सो दिस हम लोग 6-7 एक साल में कर लेते थे. तो ये करने के बाद साल भर में हम लोग जब टॉप 20 सिलेक्ट कर लिए, तो जनरली जनवरी में हम लोग को होता था कि ग्रैंड फिनाले, जिसमें ग्रैंड फिनाले के पहले 2 दिन हम लोग टॉप 10, टॉप 20 का पिचिंग कराते थे, फिर टॉप 10 का पिचिंग कराते थे, एंड टॉप 3 वेर शॉर्टलिस्टेड. और ग्रैंड फिनाले के दिन टाटा से कोई आते थे, गवर्नमेंट से मिनिस्टर किसी को बुला लेते थे, एंड वी टू डिस्ट्रीब्यूट प्राइजेस. इट इज नॉट अबाउट प्राइजेस, बट इट इज अबाउट प्रोवाइडिंग रिकॉग्निशन टू दी मोस्ट प्रॉमिसिंग एंटरप्रेन्योर्स, सो दैट दे गेट इंक्यूबेशन सपोर्ट, दे गेट मोटिवेशन. स्टार्टअप के सबसे बड़ी कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने देखा है, सबसे बड़ी दिक्कत ये देखे है कि उन लोगों को अपने परिवार से जो है सहायता नहीं मिलती है, मोटिवेशन नहीं मिलती है. दे यर्न फॉर मोटिवेशन एंड सपोर्ट. और ये इंक्यूबेटर, जितने जितने इंक्यूबेटर एक्सीलेटर में काम किया, अभी AIC नालंदा, थ्रू हिज मेंटरिंग एक्सरसाइज, थ्रू हिज पूल ऑफ मेंटर्स, वी ट्राई टू प्रोवाइड दैट गाइडेंस एंड सपोर्ट टू द स्टार्टअप्स. पहले क्या किया जाता है कि स्टार्टअप का नीड जो है, उसकी उसकी जो उसका जो बिजनेस है, जिस सेक्टर में वो बिजनेस कर रहे हैं, मान लीजिए कोई एग्री स्टेज स्टार्टअप, उसको पहले देखा जाता है, निरीक्षण किया जाता है. उसके बाद देखा जाता है उसके सहायता किस क्षेत्र में जरूरत है. मान लीजिए कि वो एग्री स्टेक तो है, बट उसको मार्केटिंग की सपोर्ट की सहायता की आवश्यकता है. तो हम मार्केटिंग के कोई शख्स को लाएंगे, एंटरप्रेन्योर को लाएंगे, जो कि उसको समय देने पे राजी हो, जिसके पास समय हो और एक्सपर्टीज हो, उसके पास समय हो और वो सक्षम हो स्टार्टअप को सहायता करने के लिए. तो उसको हम लाते हैं सिस्टम में, और एक स्टार्टअप मेंटर मेंटी मैचमेकिंग होती है. तो माय जर्नी इन AIC नालंदा स्टार्टेड इन जुलाई, बट जून से ही मैं नियुक्त हो चुका था. तो इट्स अ वंडरफुल जर्नी. आई हैव अ वेरी वाइब्रेंट टीम. तो हम लोग ये 2 महीने में काफी सारे पार्टनरशिप कर लिए, काफी सारे इवेंट कर लिए, जो मैंने किसी भी इंक्रीमेंटर में 2 महीने के अंदर इतना नहीं देखे. तो मैं अकेले, मेरे अकेले के द्वारा ये संभव नहीं था. तो आई हैव अ वेरी वाइब्रेंट टीम, एंड मेरे गवर्निंग काउंसिल मेंबर छे. एक तो है धर्मेंद्र श्रीवास्तव, जो कि डायरेक्टर मेंबर सेक्रेटरी, उनसे काफी मेरे को सहायता मिली, मुझे सपोर्ट मिली, मैं उनको मेंटर मानता हूँ. और हमारे चेयरमैन मलय पादी, ये नालंदा इंस्टीट्यूट के भी चेयरमैन हैं. तो दोनों के मैं शुक्रगुजार हूँ कि इतना सपोर्ट, इतना सहायता उन्होंने मेरे ऊपर इतना भरोसा किया, और हम लोग आगे बढ़ते जा रहे. तो इट इज अ कंटिन्यूअस जर्नी मधुमिता. ओके, सो ग्रेट. आई थिंक इट्स बीन अ लॉन्ग जर्नी एंड यू हैव बीन अ लॉट ऑफ डिफरेंट डाइवर्स एक्सपीरियंसेस फ्रॉम एवरी स्टार्टअप, एवरी एवरी न्यू इंक्यूबेशन एंड फ्लैगशिप इवेंट्स. सो टेल अस अबाउट लाइक हाउ डिड यू स्पेंड योर पैंडमिक एंड व्हाट आर द इवेंट्स यू अरेंज इन दिस लाइक सिंस फेब्रुअरी टू राइट नाउ, एंड डिड यू फेस एनी प्रॉब्लम इन बिटवीन, लाइक व्हाट वाज द योर डे? मैं आपको बताऊं कि 2014 में जब मेरे काम थोड़ा कम था, टाइम है, तो मैंने और एक शौक पाल लिया था. मैंने ये शौक मेरे बचपन से ही है, मैं कहानी लिखता था बचपन से. तो 2014 में मैंने किताब लिख डाला, मेरे पास तब समय था, टाइम है. तो किताब का नाम था रोमित डायरीज. तो मैं प्रेरित हो गया था स्टार्टअप से, कि स्टार्टअप लोग कुछ ना कुछ कर रहे हैं, तो मुझे लग रहा मुझे भी कुछ ना कुछ करना चाहिए जो अपना हो, नौकरी के अलावा. तो मैं कहा मुझे क्या आते हैं, तो मुझे तो कहानी लिखनी आती, मुझे लिखना आता है, लिखना अच्छा लगता है. तो मैंने लिखना शुरू किया, और रोमिक डायरीज खत्म हो गई 2015 के अंदर. वो फेसबुक अमेजन में आपको मिलेगी. रोमिक डायरीज को पेंटासेक्ट बोल के एक ऑर्गेनाइजेशन ने उसका रिव्यू भी किया,
तो लॉकडाउन के दौरान मैं एक और किताब लिखना शुरू किया था, वो है कि COVID-19 एंड द चैलेंजेस फेस्ड बाय स्टार्टअप्स, देयर सर्वाइवल स्ट्रेटजीज। उसका प्रीफेस तैयार हो गया, काफ़ी स्टार्टअप के स्टोरी मिल गया है, और यू नो व्हाई आई चोज टू राइट दिस बुक, बिकॉज हर स्टार्टअप की कहानी होती है, उसके पीछे बहुत दर्द होती है। एक स्टार्टअप जो शुरू करती है उसके उसको कितना दर्द से गुजरना पड़ता है मैं देखा हूँ, और मैं स्टार्टअप के एकदम मित्र बन जाता हूँ। मैं काफ़ी स्टार्टअप के घंटों पे घंटा बिताया, उसकी साइकोलॉजी, उसको इमोशन को समझने की कोशिश किया। दे आर इंटेलिजेंट एंड दे हैव एम्पैथी एंड दे रिक्वायर लॉट ऑफ सपोर्ट। तो मैं एक बड़े भाई के नाते या मित्र के नाते उसको सपोर्ट करने की कोशिश किया। समटाइम्स आई हैव एक्टेड एज अ डेविल्स एडवोकेट, मैं उन लोगों को समझाता रहा ये क्यों कर रहे हो, इस मॉडल को ऐसे करो, इससे तो ये होगा, इससे इससे कस्टमर एक्विजिशन शायद कम होगी। तो दे हैव वेलकम दैट, उन्होंने कहा कि आप ऐसे करने से हमारे काफ़ी फायदे हुए, हमारे काफ़ी लाभ हुए हैं। सो यही मैंने यही मेरे मेरा प्रयास था, मेरा दूसरी किताब लिखने की अबाउट स्टार्टअप्स, जो मैं इस साल खत्म कर लूंगा। Amazing. I hope we will be able to, buy the book like after this month, I guess, right? लेट्स सी, मेरे 2 महीने दीजिए मुझे, क्योंकि मुझे अभी स्टार्टअप की अब तक इनक्यूबेटर के तौर पे मैं जो स्टार्टअप की स्टोरी ले रहा था, उसकी रेवेन्यू, उसके फिगर्स, आई वाज मोर कंसर्न्ड विद द फैक्ट्स एंड फिगर्स। लेकिन अभी मुझे फैक्ट्स एंड फिगर्स नहीं चाहिए, मुझे उसको स्टोरी चाहिए, उसके बचपन की कहानी चाहिए, मुझे चाहिए कि वो क्या बचपन में वो क्या थे, कब से उसे स्टार्टअप की भावना आई, कब उसे लगा वो कि नौकरी करना चाहते थे कि नहीं, नौकरी किए थे नहीं, उसकी उस नौकरी छोड़ने के उसकी किस कहानी थी, क्या कहानी थी, उसे घर से सपोर्ट मिले कि नहीं, उसकी बीवी से सपोर्ट मिले कि नहीं, ये सब, ये आई वॉन्टेड टू कैप्चर देयर टर्बुलेंट फेसेस एंड हाउ दे हैव ओवरकम दैन विथ और विदाउट सपोर्ट। मेरा क्वेश्चन ये है कि एंटरप्रेन्योरशिप आपके अकॉर्डिंग दो स्टेटमेंट में अगर हम डिफाइन कर पाओ हाँ, दो तो वो क्या स्टेटमेंट। होगी, लाइक आपके पास इतनी सारी स्टोरीज हैं। हाँ जी सी, एंटरप्रेन्योरशिप टू मी इज एन एटीट्यूड, इज अ माइंडसेट ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड गिविंग बैक टू द सोसाइटी। ये 2 शब्द मैं कहना चाहूंगा। व्हाट इज द फ्यूचर रोड मैप यू हैव थिंक अबाउट योर कंपनी, लाइक राइट नाउ देयर मस्ट बी सम प्लान्स। देखिए, AIC नालंदा एक वर्ल्ड क्लास इंक्यूबेटर बनेगा, क्योंकि जिस तरह से हम लोग आगे चल रहे हैं, हम लोग काफी पार्टनरशिप्स भी कर लिए, मेनी PSUs हैव शोन इंटरेस्ट, मेनी कॉरपोरेट बैंक्स हैव शोन इंटरेस्ट इन सपोर्टिंग अस। आज भी स्टेट बैंक के साथ, स्टेट बैंक के CGM हमारा भुवनेश्वर ब्रांच का हमारा चीफ गेस्ट थे, हमारे चीफ गेस्ट थे, उन्होंने कहा कि हम लोग आपको सपोर्ट करना चाहते हैं एंटरप्रेन्योरशिप मूवमेंट में। तो जहाँ तक AIC की बात है, AIC विल बी अ वर्ल्ड क्लास वन।